चार में पिस चाह वो बर्गर चाह रबर भरेगा चले जाना है ना माल अल्लाह का नाम पे दो जी जो कभी का अल्लाह का नाम पे दो अभी हाँ खोल खोल पे ऐड कर ये 4 मोटे एक मोटे शाह होगा पेचकस एक मोड़ा बड़ा पेचकस बढ़िया क्यों नहीं आ पीछे शर्त है आ गया हाँ पकड़ अब काबू रख धागा पे यार छोड़ हट चल ला टी देख कटी बंद नहीं ठीक है ला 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 देख रही सेट कर पीछे नहीं पकड़ ज़्यादा यार तो हवा की ना मैं क्या पानी चाहिए या एक पितल भाई की दिया मान भाई जल्दी आ वहाँ चले जाइए वहाँ से चल शेवल बड़सा ये वाला ब्लड है भाई देख जे कैंच चाहिए शेवल बड़सा थोड़ा कटना पड़े ब्रेक करना पड़े मन चूड़ी खराब थी यार मैं हूँ 10 कितों ले आवांगा का मारा जी बादशाह को मारा चले तेल बिल्कुल ही हनी के जाएगा क्या नहीं बिल्कुल हनी का
12 की चाबी दे। घर तक क्या नाम है सी पेपर खोल देना के खोली बेटा यार। वैसे हराम करवा दे अल्लाह कितने पॉइंट बारह पूरा एक मिनट पेश वो कर ब्रेक चाह ब्रेक झाड़ दीजिए जल्दी। दोबारा हाथ है दिखाया था नहीं भी। ठीक है काम करने थोड़ी ऐसे छोड़ छोड़ चल बढ़ देना चलो जरा रेड दे ब्रेक तो लाओ जा वीडियो तुम। रेड द ब्रेक लगाओ ब्रेक लिख दिया रेड द ब्रेक लगाओ जाओ बड़ा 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 बढ़िया ठीक है यार एक अच्छा हेल्प ये भाई कितने पेज करो तक इसी बात जी आगे